پروگرام جائزہ کے ساتھ میں ہوں فیضان عارف. برصغیر کے مسلمانوں کو جب آزادی کی جد و جہد کے لیے ایک پلیٹ فارم اور سیاسی جماعت کی ضرورت محسوس ہوئی تو دسمبر 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام عمل میں آیا. قیام پاکستان کے بعد استحکام پاکستان کے لیے اسی مسلم لیگ کی قیادت بانی پاکستان محمد جناح کی ہمشیرہ یعنی قائد اعظم کی بہن محترمہ فاطمہ جناح کو سونپی گئی. مگر ایوب خان نے محترمہ فاطمہ جناح کی مسلم لیگ کے ساتھ جو کچھ کیا وہ ہماری تاریخ کا ایک تلخ باب ہے. مسلم لیگ واحد جماعت ہے جو قیام پاکستان کے بعد کئی حصوں میں تقسیم ہوئی. جنرل ضیاء الحق کے دور حکومت میں جنیدو لیگ کے بعد 1988 میں مسلم لیگ مزید ٹکڑوں میں بٹ گئی. مسلم لیگ نون جو ابتدا میں مسلم لیگ نظریاتی تھی اور بعد میں مسلم لیگ نون یعنی نواز شریف بن گئی اس کو سب سے زیادہ اقتدار میں رہنے کا موقع ملا. اسی مسلم لیگ نون یعنی مسلم لیگ نون نواز شریف کے دو نمائندے سابق رکن پنجاب اسمبلی جناب عدنان فرید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہاولپور کی ایک اہم تحصیل ہے احمد پور شرقیہ, وہاں سے پچھلے دور حکومت میں پنجاب اسمبلی کے رکن رہے ہیں, اور ان کے ساتھ جناب ہمارے پہلے بھی ہمارے مہمان رہ چکے ہیں جناب عثمان خان صاحب, مسلم لیگ نون برطانیہ کے رہنما ہیں, سماجی اور باقی معاملات میں بڑے فعال رہتے ہیں, برطانیہ کی سیاست میں بھی بڑے سرگرم عمل ہیں. ان سے آج ہم بات چیت کریں گے, ان سے پوچھیں گے یہ مسلم لیگ نون جو ہے یہ جتنے بھی عرصے اقتدار میں رہی ہے اس نے اب تک کیا کیا ہے, اور آنے والے دنوں میں کیا یہ مسلم لیگ نون پاکستان کے بہتر مستقبل میں کوئی کردار ادا کر سکتی ہے کہ نہیں. سب سے پہلے عدنان فرید صاحب, قاضی عدنان فرید صاحب, میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آپ یہاں اسٹوڈنٹ کے طور پہ بھی قیام پذیر رہے ہیں, اب آپ ایک سابق پارلیمنٹیرین کے طور پہ برطانیہ کا وزٹ کر رہے ہیں, لندن میں تشریف لائے ہیں. آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا وجوہات کیا تھیں کہ گزشتہ انتخابات میں بہت غلغلہ تھا کہ مسلم لیگ نون اپنی کارکردگی کی بنیاد پہ دوبارہ اقتدار میں آئے گی, نہیں آ سکی. بہت شکریہ فیضان صاحب, آپ نے موقع دیا کہ آپ سے اس موضوع پہ بات ہو, اور آپ نے شکر گزار ہوں میں آپ کی ٹیم کا بھی کہ آپ نے یہاں بلایا مجھے. پانچ سال کی جو پاکستان کی جو پانچ سال پہلے سے مراد یہ کہ میں 2013 سے پانچ سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, جو پاکستان کی حالت تھی وہ آپ بھی اس سے آگاہ تھے, آپ کی فیملیز بھی اور پاکستان کے لوگ بھی اس بات کے شاہد ہیں کہ پاکستان ایک بہت بڑے انرجی کرائسس کا شکار تھا. ٹھیک. اور پاکستان کی جو اکانومی تھی وہ بھی کوئی بہت اچھی حالات کے اندر نہیں تھی. ٹھیک. تو جو سب سے پہلا کرائسس ہماری گورنمنٹ نے جس کو فیس کیا وہ اکنامک کرائسس تھا, اور وہ پاور شارٹیج کا کرائسس تھا. ٹھیک. اور اس حوالے سے میاں نواز شریف صاحب نے, میاں شہباز شریف صاحب نے سب سے پہلی پرائیورٹی اس کو دی, کیونکہ اس کی وجہ سے ہماری جو اینول گروتھ تھی وہ جو بین الاقوامی ادارے بتا رہے تھے کہ 2 سے 2.5% تک متاثر ہو رہی تھی سالانہ ہمارے اس انرجی کرائسس کی وجہ سے. تو دن رات ایک کیا, اور پہلے 2 سال کے اندر ٹھیک یہ بہت ہوگا رہا کہ جناب بجلی نہیں بن رہی, پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ہے, ہم ختم کر دیں گے. ظاہر ہے کہ وہ ایک کمٹمنٹ لے کے آئے تھے, اکثر شہباز شریف صاحب بھی اس بات کے اوپر بڑا زوردار سٹانس لیتے تھے کہ ہم انرجی کرائسس کو اگلے 2-3 سال کے اندر قابو کر لیں گے یا 6 مہینے میں قابو کر لیں گے. تو جہاں تک انڈسٹریل لوڈ شیڈنگ کی بات تھی وہ الحمدللہ پہلے 2 سال کے اندر انہوں نے ختم کر دی. ٹھیک. کیونکہ سب سے پہلی پرائیورٹی یہ تھی کہ ہم اکانومی کا پہیہ چلائیں تاکہ مزدور کو اس کا روزگار میسر آئے. جو فیصل آباد کے اندر ملیں بند تھیں, جو پاکستان کے طول و عرض کے اندر کارخانے نہیں چل رہے تھے, اور ہمارے خود بھی ایک چھوٹا سا کارخانہ تھا, تو ہم اس وقت تک تصور نہیں تھا کہ ہم جنریٹر کے بغیر اپنی فیکٹری کو چلا سکیں, اور یہی صورتحال پورے پاکستان کی تھی. تو 2-2.5 سال کے عرصے کے اندر 15-16 تک اللہ کے فضل سے جو انڈسٹریل شارٹیج تھی اس کے اوپر قابو پا لیا گیا, گیس کی جو کمی تھی اس کو قابو کر لیا گیا, اور اس کو برج کر لیا گیا. پھر ایل این جی کی امپورٹ کی بات ہوئی, ایل این جی ٹرمینلز بھی لگے, اس کے بعد جو سوئی گیس جو ہمارا اس کا مسئلہ تھا, سی این جی کے اوپر گاڑیوں کا,
वो मसला हल हुआ, उसको रेगुलेट किया, उस वहाँ पे एलएनजी पहुँचाई गई। तो इस तमाम प्रॉब्लम को इसी 5 साल के अंदर, और फिर उसके बाद आपने ये देखा कि जूँ ही हमारा इंडस्ट्रियल लोड शेडिंग ख़त्म हुई, 5 साल के बाद हमारे यहाँ बिजली जाना बंद हो गई। और सारी जो चीज़ें हैं या मुस्लिम लीग नून के दौरे, पिछले दौरे हुकूमत के कारनामे, या अवाम ने इनको क्यों जो है तस्लीम नहीं किया, जब हुकूमत को अच्छा काम करती है तो लोग उसको एक बार फिर मौका देते हैं ताकि अधूरे एजेंडे जो है वो मुकम्मल हो जाए। सर, अवाम ने तो भरपूर मौका दिया, इस बात के अंदर कोई दो राय नहीं है कि अवाम ने कहीं पर कोई कमी बेशी की, अवाम ने तो भरपूर साथ दिया। तो और एक ओवरऑल एक इम्प्रेशन इस तरह का कायम किया गया कि नून लीग को हुकूमत नहीं दी जा रही, हमारे लीडरशिप को पकड़ के जेल में डाल दिया गया, सही तरीके से कैंपेन नहीं करने दी गई, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत ज़बरदस्त मैंडेट मिला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, पंजाब के अंदर भी भरपूर ताकत के साथ मुस्लिम लीग नून वापस आई, बावजूद इन तमाम प्रेशर्स के, बावजूद हमारी लीडरशिप को जेल में रखने के, उसके बावजूद ठीक ठाक नंबर्स के साथ हुकूमत बनाने की पोजीशन में आए। लेकिन ये है कि बहरहाल जब भी इंतखाबात होते हैं, इंतखाबात जब भी हों, पाकिस्तान की गुज़श्ता 3-4 दहाइयों का अगर हम जायज़ा लें, जो भी सियासी जमात इकतदार में नहीं आ सकती वो यही इल्ज़ाम लगाती है। और आप देख लीजिए 1988 के बाद से मुसलसल पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ़ का दौरे हुकूमत हो, ये इल्ज़ाम लगते रहते हैं। और अगर आपकी पार्टी इकतदार में आ जाती तो इंतखाबात ठीक, अगर आपकी पार्टी इकतदार में नहीं आई तो धांधली हुई है। सर मैं यही इमरान खान भी करते रहे हैं, यही पीपल्स पार्टी भी करती रही है। तो बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं तो ये कह रहा हूँ कि एक माहौल इस किस्म का बनाया गया, और उसको अगर मैं समझता हूँ धांधली, और आप नहीं समझते, या बरतानिया में कुछ लोग नहीं समझते कि ये धांधली नहीं है, तो ठीक है, हम मानते हैं धांधली नहीं है। अब मौका है, परफॉर्म करें, जो इकोनॉमी के जो नंबर्स हैं, अच्छा ये जो जो आप बता रहे थे कि नून लीग ने क्या किया, पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं उनको तो जबरदस्ती मेरा नहीं ख्याल कि कोई बना सकता। ये जो इंडिकेटर है ना, जो जो बैनल अक्वामी सरमायाकार हैं उनको तो कोई कनपट्टी के ऊपर पिस्तौल रख के नहीं ले जा सकता कि जनाब आप चलें, और चल के नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आ गई और अब इन्वेस्ट करें। लेकिन तो अब वो जो एक एक फेवरेट उम्मीदवार थे, जो वजीर आजम पाकिस्तान बन गए हैं, जो पाकिस्तान की इकॉनमी का जिन्होंने बीड़ा उठाना था और 8,000 अरब रुपया इकट्ठा करना था, और मतलब कि पाकिस्तानियों से ही टैक्स कलेक्ट करना था, तो क्या हुआ ऐसा कि वो सरमायाकार कहाँ चले गए जो एक नवाज शरीफ साहब के दौर के अंदर जिन्होंने एक स्टॉक एक्सचेंज को 30s में से उठा के और 60s के करीब पहुंचा दिया, और अब वही 60s वाली जो 60,000 मेरी मुराद है कि जो हमारे स्टॉक एक्सचेंज का वो नंबर था इंडेक्स, वो अब वापस 30% की 30,000 की। चलिए ठीक है, ये जो आदाद शुमार हैं कागज़ के अंदर, जो आदाद शुमार हैं या जो हम गुफ्तगू में आदाद शुमार बताते हैं, ये आपको पता है शौकत अजीज़ के ज़माने में भी इस तरह के आदाद शुमार बहुत पेश किए गए, लेकिन जब मुस्लिम लीग नून को या पीपल्स पार्टी को हुकूमत मिली परवेज़ मुशर्रफ दौर के बाद, फिर मुस्लिम लीग नून को हुकूमत मिली, तो वो सारा मलबा उन पर डालते थे कि सब ये कागज़ी आदाद शुमार थे, असल हकायक ये हैं, खा वो एनर्जी का क्राइसिस हो, खा वो पाकिस्तान के इक्तसादी बुहरान का मामला हो। इस पे हम मज़ीद गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ उस्मान खान साहब मौजूद हैं, ये इक्तसादियात को बहुत अच्छी तरह समझते हैं, और मेरे पिछले प्रोग्राम में इन्होंने थोड़ी सी गुफ्तगू की थी। उस्मान साहब, आपका क्या ख्याल है, ये आदाद शुमार कागज़ी होते हैं या ये आदाद शुमार वाकई, हम कहते हैं महंगाई बहुत हो गई, दूसरे लोग कहते हैं हमने महंगाई पर काबू पा लिया, देखना ये चाहिए कि अवाम क्या कहते हैं। अवाम की ज़िंदगी में अगर कोई आसानी नहीं आई तो इसका मतलब यह है मुल्क की इक्तसादियात ठीक नहीं हैं, वो ख़राब हैं। पिछले दौरे हुकूमत में भी ये था कि अवाम महंगाई से बिलबिला उठे थे। अब अदनान फरीद साहब ने जिन बातों का जिक्र किया वो मुमकिन आदाद शुमार के हिसाब से ठीक हों, अवाम की ज़िंदगी पिछले दौर में भी मुश्किल थी और अभी तो ये आगाज़ हुआ है, पता नहीं ये लोग आसानी की तरफ ले जाएंगे या नहीं। आप यहाँ बरतानिया में रहते हैं, लंदन में रहते हैं,
एक बहुत बड़ा इक्तसादी मरकज़ है लंदन, आप इसे गैर जानबदार रुख में बताइए कि क्या पाकिस्तान की इक्तसादी हालत बेहतरी की तरफ जा रही है और आने वाले दिनों में क्या मजीद खराबी के इम्कान हैं। फजान साहब बहुत शुक्रिया, आज आपने फिर याद किया। देखें मैंने पहले भी आपके शायद प्रोग्राम में ये बात की थी, जो इक्तसादियात होती है उसका ताल्लुक पॉलिटिक्स से होता है। ठीक, क्योंकि अगर तो किसी भी मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहेगी तो आप यहाँ पर बैठे अगर आपने भी पाकिस्तान में इन्वेस्ट करनी है तो आप कभी भी नहीं करेंगे। ठीक ठीक है, क्योंकि आप आपके पास अगर सरमाया है तो आप ये चाहते हैं कि आपका सरमाया उधर जाए जहाँ पर महफूज हाथों में हो, कोई उधर प्रॉब्लम ना हो, उधर एक अच्छे रिटर्न्स आएँ, इधर एक स्टेबिलिटी हो, आप फोरकास्ट कर सकें कि आपका जो सरमाया उसमें कितनी ग्रोथ होगी और दो साल या तीन साल या पाँच साल के बाद जब आप रिटर्न एक्सपेक्ट करें तो उसमें एक सब्सटेंशियल इंक्रीज हो। राइट, दिस इज़ हाउ यू बेसिकली ऑलवेज लुक फॉर बिफोर यू इन्वेस्ट इन टू एनी कंट्री। अब देखें, जो मेरे दोस्त जो हैं इरफान साहब, उन्होंने बात की, अगर मैं बिल्कुल एक इंडिपेंडेंटली देखूँ, अगर बिल्कुल स्टेटिस्टिकली आपको बताऊँ, तो जब PMLN गवर्नमेंट आई 2013 में, उस वक्त जो ग्रोथ रेट था जिसको GDP कहते हैं वो तकरीबन 3.6% हमने इनहेरिट किया पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट से। ठीक है, और ये एक सबसे ज़्यादा ट्रिकी काम होता है कि उस ग्रोथ रेट को इंक्रीज करना, बावजूद उसके कि हमें टेररिज्म मिला, हमें 8000 मेगावाट का शॉर्टफॉल मिला, हमें जो है वो इकोनॉमिक मेल्टडाउन मिला, लेकिन जो GDP है हमने 3.6% से 5.8% पर लेके गए बाय 2018 बिफोर PTI टुक ओवर। उसके बाद जो हमने इकोनॉमिक को स्टडी करना है वो हमेशा इंडिकेटर्स की बेस पे ही करना है। इनमें कर्जों का भी एक अमल दखल है। जी, मैं आपको बताता हूँ इसकी भी थोड़ी सी वजाहत कीजिए। इसके ऊपर बहुत ज्यादा जो है शोर किया जाता है। जब PMLN की गवर्नमेंट आई तो उस वक्त जो पाकिस्तान का एक्सटर्नल डेट था वो $62 बिलियन था, और जब हमने PTI को हैंड ओवर किया तो उस वक्त पाकिस्तान का एक्सटर्नल डेट $88 बिलियन था। ठीक, इन्होंने क्या किया है जब से आए आखिरी 9 महीने में, वो 88 बिलियन से अब पाकिस्तान का एक्सटर्नल डेट $99 बिलियन का हो गया। अब जो प्रॉब्लम है, जो मैंने देखा है हमारे सियासतदान अक्सर जो लोग, ये क्यों कहा जाता है कि मुस्लिम लीग नून ने अपने अदवारे हुकूमत में सबसे ज्यादा कर्जे लिए, मैं आपको उसी वही बताने लगा। देखें, मैं ये पहले भी एक बात की है कि कर्जे लेना कोई बुरी बात नहीं है। कर्जा उस वक्त आपको नहीं लेना चाहिए जब आपकी आमदन उतनी ना हो जिसको आप अफोर्ड कर सकें। पूरी दुनिया में जहां भी आप कर्जों की बात करते हैं आप हमेशा डेट टू GDP करते हैं, पाकिस्तान में इसका जिक्र ही नहीं होता। ठीक, मिसाल के तौर पर अगर आपकी आमदन ज्यादा बढ़ रही होगी तो इसका मतलब है कि आपके पास इतनी एबिलिटी है कि आप लोन को रीपेमेंट कर सकें। ठीक, यूं ही होता ना, आप इधर बैंक में जाते हैं और बैंक आपकी इनकम को कैलकुलेट करता है और फिर आपको बताता है कि जी हम आपको इतने पैसे दे सकते हैं। अब हम क्या कह रहे थे, हम अपनी आमदन को बढ़ा रहे थे, हम अपनी आमदन को 3.6 GDP जो है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसको 5.8% पे लेके गए, और जो हम कर्जा ले रहे हैं वो हम पाकिस्तान के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे थे। अब इन्होंने क्या किया है, क्योंकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे यकीन रखते ही नहीं है, इन्होंने आते के साथ ही सारा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट बंद कर दिया है और आते के साथ इन्होंने अकाउंटेबिलिटी का शोर डाल दिया है। अब जो इन्वेस्टर्स होते हैं, देखो उनको चाहिए होती है स्टेबिलिटी। अब पीपल्स पार्टी के दौर में या PMLN के दौर में जिस बिजनेसमैन ने भी कोई डीलिंग की है वो तो इससे परेशान हो गया और उन्होंने क्या किया है, पाकिस्तान से सरमाया अपना निकालना शुरू कर दिया। सो वी हैव नाउ अ फ्लाइट ऑफ कैपिटल। बिल्कुल ठीक है, बड़ी अहम बात की, दो बातें की उस्मान खान साहब ने, एक तो ये कि एहतसाब के नाम पर जो कुछ हो रहा है और दूसरा कर्जों के हवाले से भी कई अहम बातें हैं जो मैं इनसे करना चाहूँगा। मुझे बताया जा रहा है प्रोग्राम में वक्त हुआ एक छोटे से वक्फे का, अदनान फरीद साहब भी और उस्मान खान साहब भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे, तो चलते हैं एक छोटे से वक्फे की तरफ और वक्फे के बाद हमारी कोशिश होगी कि आपके टेलीफोन कॉल्स को भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएं, तो चलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक। फैजा में फिर से हाजिर है खिदमत में, आज हमारे मेहमान हैं जनाब उस्मान खान साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बरतानिया लंदन के रहनुमा हैं, और उनके साथ जनाब अदनान फरीद साहब जो पंजाब असम्बली पाकिस्तान के साबिक रुकन हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से। अभी आपसे उस्मान साहब बात हो रही थी, अभी हवाला दिया आपने वक्फे से पहले इन्वेस्टमेंट के का और एहतसाब का। एहतसाब बड़ा ही फेवरेट मौजू है किसी भी नई हुकूमत के लिए। जब नवाज़ शरीफ आए थे एहतसाब के नाम पे, उन्होंने जरदारी साहब को
کتنے عرصے تک جیل میں رکھا اور بینظیر بھٹو کے لیے مشکلات پیدا کی اسی احتساب کے نام پہ. اور انویسٹمنٹ جو ہے یہ قرض اتارو ملک سنوارو اور انویسٹرز پاکستان لے کے آئیں. ہمارے سیاستدان کہتے ہیں کہ جی باہر سے لوگ آ کے پاکستان میں انویسٹ کریں. حسن نواز اور حسین نواز جو ہے وہ یہاں انویسٹ کرتے ہیں, وہاں سے پیسہ لا کے یہاں انویسٹ کرتے ہیں. تو یہ کیا عجیب و غریب تضاد ہے, کس طرح سے آپ لوگوں کو قائل کریں گے؟ دیکھیں ہمارے ملک میں 70 سال سے یہ کرپشن کے نام سے جو کہانیاں بنائی جا رہی ہیں نا, اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ ہمارے ملک میں نواز شریف دور حکومت میں مسلم لیگ نے پیپلز پارٹی کے لیے ایسا کیا. آپ شروع کریں پھر ایوب خان کے دور سے. ہم تو اس تاریخ کی بات کریں گے جو ہمارے سامنے کی تاریخ. چلیں آپ اس وقت کی رکھ لیں, میں یہ بتا رہا ہوں کہ چاہے ہمارے سے بھی غلطیاں ہوئی. آپ مانتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے جو پیپلز پارٹی اور 10% کے نام پہ آصف زرداری صاحب کو ایک طویل مدت تک قید و بند کی صحبتوں میں رکھا, وہ ٹھیک فیصلے تھے؟ وہ ہم نے کم رکھا, جنرل مشرف نے زیادہ رکھا. رائٹ, تو اگر آپ دیکھیں کہ وہ تو یہ کہتے تھے یہ تو نواز شریف کے کیے ہوئے فیصلے ہیں, لگائے ہوئے جو ہے نا وہ الزامات ہیں, وہ مقدمات ہیں. مجھے اس میں کہتے ہوئے کوئی شائنس نہیں ہے کہ جو 90s کا دور تھا اس میں کچھ شمبولک قسم کے کام ضرور ہوئے, اور میرے خیال سے اسی کی ریئلائزیشن کی وجہ سے ہی چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا, اور جو دونوں پارٹیز ہیں انہوں نے اپنی غلطیاں مانی اور کہا کہ بھی آئندہ سے اس قسم کی. بڑی اچھی بات ہے کہ پارٹیاں اپنی غلطیاں ماننے لگ گئیں. میرے خیال سے اس میں آپ اپنی غلطی جب تک مانیں گے نہیں تو آپ اس میں بہتری لا ہی نہیں سکیں گے. تو یہ ہم نے کھلے دل سے مانا, اور آپ نے دیکھا آخری 5 سال میں ہم نے کسی قسم کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی. اس سے کیا ہوتا ہے کہ اب جو چیز ہو رہی ہے وہ احتساب نہیں ہو رہا, وہ پولیٹیکل پرسیکیوشن ہو رہی ہے. دے آر ٹو ڈفرنٹ تھنگس ایکچولی. رائٹ, احتساب جو ہوتا ہے نا وہ اکراس دا بورڈ ہوتا ہے, وہ ان کا بھی ہوتا ہے جن پہ ہیلی کاپٹر کے کیس بنے ہوں, چاہے وہ پرائم منسٹر ہو. علیم خان کا بھی ہو رہا ہے اور جہانگیر ترین کا بھی ہوا ہے. ابھی تک تو پتا نہیں جہانگیر ترین صاحب پہ کون سا نیا سوال کا جواب نے. حسن نواز اور حسین نواز پاکستان میں انویسٹمنٹ کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں مجھے ایک چیز آج تک سمجھ نہیں آئی کہ حسن اور حسین صاحب کا پاکستان کی پالیٹکس سے ڈائریکٹ تعلق کیا ہے. میں ایک پالیٹیشن ہوں, انویسٹمنٹ سے تو ہے نا, میں ایک پالیٹیشن ہوں اور میرے بچے جو ہیں وہ بڑے ہو جاتے ہیں, اڈلٹ ہو جاتے ہیں. They are out of my influence. نہیں, جب آپ ترغیب دیتے ہیں مجھے کہ فیضان صاحب وہاں انویسٹمنٹ کریں, وہاں بڑے امکانات ہیں کہ آپ کا پیسہ جو ہے وہ تقسیم ہوگا اور آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. بالکل. اور آپ اپنے بچوں کو ترغیب نہیں دے سکتے. میں اسی صورت میں دوں گا نا جب میں دیکھوں گا کہ ہمیں پولیٹیکلی پرسیکیوٹ نہیں کیا جا رہا. ٹھیک, جب آپ کو پولیٹیکل پرسیکیوٹ کیا جائے گا ریاست کی طرف سے, ریاستی اداروں کی طرف سے, تو پھر آپ کیوں انویسٹ کریں گے؟ نہ آپ بھی کبھی انویسٹ نہیں کریں گے اور لوگ بھی نہیں انویسٹ کریں گے, اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ بلکہ جو کر بھی رہے ہیں وہ بھی فلائٹ آف کیپٹل کے ذریعے اپنا سرمایہ باہر لے کے جائیں گے. اسی وجہ سے آپ کی روز بروز اسٹاک مارکیٹ نیچے گر رہی ہے. چلیے اس پہ مزید بات کریں گے. عدنان فرید صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گا. عدنان صاحب آپ پارلیمنٹ کا حصہ رہے ہیں اور پچھلا دور حکومت بڑا عجیب و غریب دور حکومت ہے, خاص طور پر پنجاب میں احتساب بھی ہوتا رہا, احتساب نہیں بھی ہوتا رہا. شہباز شریف صاحب کو کئی امتحان کے مرحلوں سے گزرنا پڑا. آپ کی شہباز شریف صاحب سے بڑی قربت رہی اور آپ نے بہاولپور اور خاص طور پہ احمد پور شرکے میں بڑا کام بھی کیا. کو آپ سمجھتے ہیں کہ پچھلے دور حکومت میں خاص طور پہ پنجاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے کوئی ایسی غلطیاں کوتاہیاں سرزد ہوئیں جن کا خمیازہ وہ بھگت رہے ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ جب آپ کو ایک پولیٹیکل مینڈیٹ ملتا ہے تو یہ آپ کی یہ پرائیورٹیز پھر آپ نے خود سیٹ کرنی ہوتی ہیں کہ مجھے کہاں پہ کس چیز کو بہتر کرنا ہے. ٹھیک, اس کے اوپر یقیناً اپوزیشن کو ایک حق حاصل ہے کہ ان جو ہماری پرائیورٹیز ہیں وہ ان کی نظر میں وہ مختلف ہو سکتی ہیں. لوگ کہتے ہیں شہباز شریف کی پرائیورٹی صرف لاہور تھا. نو, بہاولپور احمد پور شرکیہ نہیں تھا. اگر اتفاق سے آپ خود چونکہ ساؤتھ سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ کو خود یہ بات دیکھنے کا موقع ملا ہوگا کہ ایک مت ہے اور ایک ریالٹی ہے. ٹھیک, تو یہ ایک مت تو ضرور ہو سکتی ہے لیکن حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں. میں آپ کو مثال دوں گا کہ احمد پور شرکیہ جو ہمارا ٹاؤن ہے وہاں پہ 90 بیڈ کا ایک تحصیل ہیڈ کوارٹر. تو خیر آپ کے نام کی جگہ جگہ تختیاں لگی ہیں, چھوٹی سڑک بھی بنی ہے, تو لکھا ہے عدنان فرید قاضی صاحب نے جو ہے نا وہ. سنیں, وہ عدنان فرید نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ ہمیں ہمارے چیف منسٹر کی طرف سے سپورٹ نہ ملے. میں آپ کو مثال دوں گا کہ ہمارا آخری ڈویژن ہے سندھ سے پہلے احمد پور شرکیہ, اس کی پسماندہ ترین تحصیلوں میں سے ایک ہے. لیکن اس کا اگر آپ ہسپتال جا کے دیکھ لیں
तो वाहिद अस्पताल था पाकिस्तान का जो जिसको सबसे पहले ISO सर्टिफिकेशन मिली। ठीक, तो मुझे ये बताइए कि ये क्या ये तब्दीली नहीं थी? भावलपुर के अंदर आप अगर चले जाएं तो आप जाके वहां पे किडनी सेंटर देखिए। अच्छा ये भी बताइए, वहां पे कायदे आजम सोलर प्लांट लगा था, उसका क्या बना? हाँ, बिल्कुल, इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट, बहुत इतनी बड़ी मिकदार में बिजली पैदा होगी। जी उसको भी बता दीजिए। जी बिल्कुल, ये आपने बड़ा अच्छा किया कि आपने एक बड़ा खूबसूरत सवाल पूछा कि इसकी वजह से बड़ी एक डिसइंफॉर्मेशन एक ऑर्गेनाइज्ड फैलाई गई। अगर आप आज से कोई 1.5-2 महीने पहले का अखबार उठा के देख लें तो उसमें बड़े फख्र से हमारे चीफ मिनिस्टर बुज़दार साहब एक चेक वसूल कर रहे हैं कई करोड़ रुपए का, जो कि आमदनी हुई है उस भावलपुर वाले सोलर पार्क से। ठीक, सोलर पार्क नहीं, आप ये मुझे, मैं कैटेगोरिकली जिसे कहते हैं, मैं पूछना ही चाहूँगा कि जब वो पार्क बनाया गया और जितनी बड़ी मिकदार में उसमें इन्वेस्टमेंट हुई, कहा यह गया कि इतनी बिजली पैदा होगी, जी 100 मेगावाट फर्ज कर जी, बिल्कुल ऐसे 100 मेगावाट 10 भी नहीं हो रही। नहीं, आपको किसने, मैं आपको कितनी, इसके बारे में अगर आप किसी टेक्निकल बंदे से पूछें तो जो भावलपुर का सोलर पार्क है जी, वो ऑप्टिमम लेवल के ऊपर बिजली पैदा कर रहा है। ठीक, सोलर का मसला तरतीब होती है, उसकी कैलकुलेशन पैदा होनी थी और कितनी पैदा कर रहा है ये मुझे बताइए। जो बेस्ट सोलर प्रोड्यूस कर सकता है अपने पीक टाइम के ऊपर, वो लगभग 70-80% के करीब होती है ऑफ द इंस्टॉल्ड कैपेसिटी। ठीक है जी, तो वहां पे पहले इनिशियली लगाया 100 मेगावाट और फिर उसको बढ़ा के 300 मेगावाट कर दिया गया। ठीक है जी, और ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अपने पैसों से इनिशिएटिव लिया। जब आपने हुकूमत छोड़ी तो कितनी बिजली पैदा हो रही थी? वो बिल्कुल ओवर 80% के करीब, अगर आप एग्जैक्ट फिगर्स देखें तो मैं आपको प्रोग्राम के बाद वो एग्जैक्ट दे दूंगा, ऑप्टिमम लेवल पे हो रही है। लेकिन चूंकि वहां पे बिजली पैदा होना शुरू होती है जब सूरज निकलता है, ठीक, और बिजली पैदा होना बंद हो जाती है जब सनसेट हो जाता है। अच्छा। तो बिजली पैदा होती है लगभग सनराइज से सनसेट तक, ठीक, और जो इसकी कैलकुलेशन होती है वो ओवर 24 आवर्स के ऊपर कैलकुलेट होती है। ठीक। तो इस वजह से जो जिसको इतराज करना होता है, जो कभी आप किसी टेक्निकल आदमी से सोलर पार्क के बारे में कोई गलत बात नहीं सुनेंगे, और ये तो ऑन रिकॉर्ड है कि मैं हैरान हुआ कि जिस सोलर पार्क के बारे में PTI ने इंतहा की डिसइंफॉर्मेशन फैलाई, उनके चीफ मिनिस्टर बड़े फखर से वो चेक वसूल करके उन्होंने अखबार के अंदर तस्वीर लगवाई है। अच्छा, ये बताइए, और शहबाज चीफ मिनिस्टर, सुने, शहबाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब ने अरबों रुपए उसकी इनकम से हेल्थ डिपार्टमेंट को दिए और हेल्थ को ठीक ठाक उसको उधर से पैसे कंट्रीब्यूट हुए फ्रॉम दिस वन प्रोजेक्ट। और जहां आप साउथ की बात कर रहे हैं तो जरा आप साउथ के अंदर अपने भावलपुर की शक्ल आप देख लें। वो कहते हैं जिले हुकूमतों में सारा काम हुआ, भावलपुर की हालत जो बदली है वो परवेज मुशर्रफ दौरे हुकूमत में हुई। और सर मेरी बात सुने ना, उसमें ये डिनायबल फैक्ट ही नहीं है कि परवेज जिले हुकूमतों में हुआ सारा, परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में सारा हुआ। ये सिविल हॉस्पिटल का नामो निशान नहीं था परवेज साहब के दौर में, परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में किडनी सेंटर का नामो निशान नहीं था, कार्डियक सर्जरी की तरफ हम जा रहे हैं, वो किडनी ट्रांसप्लांट का नाम नहीं था। ये मैं आपको भावलपुर बता रहा हूँ कि भावलपुर में किडनी ट्रांसप्लांट हो चुका। अच्छा, है चलिए मैं एक और बात आपसे पूछना चाहता हूँ कि मुस्लिम लीग नून जो है जी, इसके बारे में ये तासुर बड़ी तवील मुद्दत से फैलाया जा रहा है कि करप्शन और मुस्लिम लीग नून, किक बैक्स और मुस्लिम लीग नून, ये लाजिम और मलजूम है। ये जो असासे सियासतदानों के, खासतौर पर मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, उनके असासे, उनकी जो भी वसाइल हैं उनसे बहुत ज़्यादा हैं ये। अब मैं आपसे पूछता हूँ, मैं आपसे नहीं पूछ रहा कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ या हमजा शहबाज के, आप जब पार्लियामेंट के मेंबर नहीं बने थे जी, उस वक्त आपकी माली हालत क्या थी? और जब आप पार्लियामेंट के मेंबर नहीं रहे 5 बरस के बाद, आपकी माली हालत उससे बेहतर हुई या कम हुई? हाँ सर, 5 साल पहले जब मैं MPA मुंतखब हुआ, हाँ, तो हमें एक तो लाजमी है कि हमने अपने एसेट्स डिक्लेयर करने हैं। ठीक, तो जो मेरे एसेट्स 2013 के अंदर थे उसके अंदर खासी कमी वाकई हो चुकी है जब 2018 के अंदर मैं अपनी जायदाद सुनाता हूँ। और वो कागजों में हुई है या वाकई भी हुई है? नहीं, वाकईतन हुई है। अच्छा। वाकईतन हुई है, ये आप कर नहीं सकते हैं कि आपकी जायदाद बढ़े और आप उसको कम करके दिखा दें। ठीक, क्योंकि जाहिर है कि वो एक सिस्टम है, एक रजिस्ट्रीज हैं, आप
अगर कोई चीज़ बेच रहे हैं तो वो आपसे बिक रही है, और अगर आप कोई चीज़ खरीद रहे हैं तो वो आपके नाम पे इजाफा हो रहा है। तो मेरे एसेट्स 13 के मुकाबले तो आप उन चंद गिने चुने पंजाब असेंबली के मेंबर्स में से होंगे जिनकी के यानी असासे कम हुए हैं 5 साल, वरना तो आमतौर पर ये कहीं से कहीं पहुँच जाते हैं। जी जी नहीं, लेकिन मेरी बात नहीं, किसी के कहीं से कहीं नहीं पहुँच जाते, जिसके कहीं से कहीं पहुँचे उसको प्रोसिक्यूट भी किया जा सकता है, और लोग हुए हैं प्रोसिक्यूट जिन लोगों के इस किस्म के मामलात थे। लेकिन हकीकत और एक परसेप्शन जो फैलाया जाता है उस किस्म में जमीन और आसमान का फर्क है। बिल्कुल ठीक। अब आप मुझे ये बताएं कि कौन सा किक बैक्स वाला बंदा मुस्लिम लीग नून का पकड़ लिया गया और उसको अंदर दे दिया या उससे को वसूली कर ली है? बहुत सारे नाम है, ये बात बहुत दूर तक चली जाए, बात निकलेगी तो फिर दूर तक जाएगी। उस्मान साहब आपसे मैं पूछना चाहूँगा, आप बहुत सारे मामलों पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं और ख़ास तौर पे जो हमारे इक्तसादी मामलात हैं, उसी तनाजुर में आपसे पूछना चाहूँगा कि जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून क्राइसिस से गुजर रही, क्राइसिस से मुराद है लोग कह रहे हैं कि इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, अब मियाँ साहब कह रहे हैं कि मुझे मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दी जाए, इलाज मुआवजे का मामला भी है। एक सवाल बार बार लोग सोशल मीडिया पर भी उठाते हैं, लोग कहते हैं कि जब कोई ख़ानदान किसी मुश्किल वक्त में होता है, सेहत के उसके मसाइल हों या कोई इक्तसादी बहरान का मसला हो, तो औलाद जो है फ़ौरन जाके उनके पीछे खड़ी हो जाती है। लोग कहते हैं हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ के साथ क्या मसला है, वो अपने माँ बाप और बहन भाइयों की खबरगिरी के लिए पाकिस्तान नहीं जा सकते। देखिए, एक तो मैं बड़ा नामुनासिब समझता हूँ कि शायद फैमिली मामलात को पॉलिटिकल सिनेरियो में देखा जाए, उसकी नहीं, लेकिन ये तो तहरीक इंसाफ के खानदान के अंदर तक झांक के देखते हैं मुस्लिम नून वाले। मैं जाती तौर पे नहीं देखता, तो कोई और आप किसी की बात कर रहे हैं तो वो एक अलग चीज़ है। तो मैं जहां तक अपनी बात करूंगा तो मेरे ख्याल से जाती मामलात को पॉलिटिक्स से अलग रखना चाहिए। हसन और हुसैन नवाज का पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं है, तो मेरे ख्याल से उनको बिला वजह ड्रैग ऑन किया जाए तो शायद मेरे ख्याल से एक गलत बात होगी। आप मियाँ नवाज शरीफ पे सवाल करें, वो मुल्क के 3 दफा मुंतखब नहीं, लेकिन अगर मैं पैसा कमा के अपनी औलाद के नाम मुंतकिल कर दूं, मैं कहूं मेरे नाम कुछ भी नहीं है, तो सवाल तो फिर औलाद से होना चाहिए ना। देखिए, यही एक लाइल्मी है ना। नहीं, मैं एक इल्जाम की बात कर रहा हूं, अब पता नहीं इस इल्जाम में किस हद तक सदाकत है। मैं यही तो आपको बता रहा हूं कि अगर मैं आपसे यह पूछूं कि मियां नवाज शरीफ को किस बात पे सजा हुई है या किसी और से भी पूछूं तो उनको मालूम ही नहीं होगा, क्योंकि जो मेरे दोस्त भाई ने बात की, एक परसेप्शन एक मीडिया के जरिए एक इस तरह का एक हवा बना दी जाती है कि किसी को भी आप करप्ट बना दें। उसकी मैं अभी आपको एक मिसाल देता हूँ, ये इमरान खान साहब के ऊपर ना हेलीकॉप्टर केस बंद कर फाइल में बंद पड़ा हुआ है, ठीक है। इसके अलावा मालम जबा केस जो है वो फाइल में पूरा तैयार हो के बंद पड़ा हुआ है। इसके अलावा पेशावर का जो BRT का केस है वो पूरा तैयार हो के बंद करके तैयार करके रख दिया गया है। इसके अलावा जो अलीमा खान साहिबा जो हैं, जिनका सियासत से तो कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन चूंकि उन्होंने उतना टैक्स नहीं दिया और उनकी भी सारी फाइलें तैयार होकर बंद करके रख दी गई हैं। अब जैसे इमरान खान साहब जो एम्पायर की उंगली के इशारे के बगैर थोड़ा सा इधर उधर होंगे ना, तो वो तमाम फाइलें खुल जाएंगी, और वही लोग जो मीडिया पर बैठे मियाँ नवाज शरीफ को करप्ट करार देते थे, वही इन केसों के ऊपर इमरान खान को भी करप्ट करा देंगे। बिल्कुल ठीक, बड़ी अच्छी बात आपने की, और मेरा ख्याल है हम बरतानिया में बैठे हैं तो इसलिए इतनी खुल के बात कर सकते हैं। इसी बात को आगे बढ़ाऊंगा, अदनान फरीद साहब पता नहीं मेरे सवाल का जवाब दे सकेंगे कि नहीं। ये जो उस्मान साहब ने निशानदेही की है, हर एक की फाइलें हर दौरे हुकूमतें बनती रही हैं जी। बेनज़ीर भुट्टो हों तो उनकी फाइलें बनती रहीं, नवाज शरीफ हों उनकी फाइलें बनती रहीं, अब इमरान खान हैं उनकी फाइलें, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे मुल्क की जो मुक्तदर कुव्वतें हैं, जिनको सियासतदान हमेशा मुक्तदर कुव्वतें कहते हैं, फौज कह लें एजेंसियाँ कह लें, तो इस बात को क्यों हमारे सियासतदान महसूस नहीं करते कि हमें जिस तरह से बाद में ब्लैकमेल किया जाना है, अभी हम कौम को हकीकत बता दें। भुट्टो साहब थे अयूब खान के वज़ीर ख़ारजा थे, डिक्टेटर के, नवाज शरीफ साहब थे ज़ियाउल्लाह साहब के साथ कितनी मुद्दत उन्होंने काम किया, बल्कि लोग कहते हैं वही लेकर आए उनको। इसी तरह से इमरान खान को आप देख लीजिए, इनको भी अब कहा जा रहा है कि ये लाडले हैं फौज के। तो ये कब सियासतदान जो है वो गमलों से निकल के ज़मीन के अंदर जो है अपनी जड़ें बनाएंगे? फैजान भाई, ये बड़ा आपने ठीक सवाल किया और मैं चाहूँगा कि मैं इसका जवाब दूँ। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो डेमोक्रेसी 90s की थी, आप इस बात को
ریفرنس دے رہے ہیں 90s کا, ایم شور. جی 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 بالکل. تو جس طرح عثمان صاحب نے بھی پہلے یہ بات کی کہ پاکستان کی جو ڈیموکریسی تھی یہ انفینسی کی اسٹیجز پہ تھی. میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی کوئی زیادہ بڑی نہیں ہوئی, لیکن 50 برس 70 برس بلکہ جی بڑی مدت ہوتی ہے. یہ 70 برس کے اندر آپ وہ جو اقتدار جب تک پاکستان کے اندر وہ رہی فوجی حکومت, اور جب جتنا عرصہ ڈیموکریسی رہی اگر آپ اس کو تقسیم کریں تو پھر ہی آپ جو ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی عمر بنائیں گے. اور ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن کوئی 5 سال میں نہیں بنتے ہیں. 88 کے بعد 90 میں الیکشن, 90 کے بعد 93, 97, 2002 سے ایک تسلسل گریجولی شروع ہوا, لیکن 2002 والی گورنمنٹ کے اوپر بھی پوری طرح مطلب ہے کہ چھتری تھی. چھتری کے اوپر ہم بات کریں گے. مجھے کہا جا رہا ہے پروگرام میں وقت ایک وقفے کا, اور بہت سارے لوگ ٹیلی فون لائنز پہ ہولڈ کیے ہیں, وہ چاہتے ہیں ہمارے مہمانوں سے کچھ سوالات کریں. تو لیجیے چلتے ہیں چھوٹے سے وقفے کی طرف. وقفے کے بعد حاضر خدمت ہوں گے تو عدنان فرید صاحب سے اور عثمان خان صاحب سے مزید بات چیت کریں گے. چلتے ہیں شارٹ بریک کی طرف. جائزہ میں پھر سے حاضر خدمت ہیں. آج ہمارے مہمان ہیں جناب عدنان فرید صاحب جو پنجاب اسمبلی کے سابق رکن, اور جناب عثمان خان صاحب جو پاکستان مسلم لیگ نون برطانیہ کے لندن کے رہنما اور بڑے سرگرم عمل. عدنان صاحب آپ سے میں پوچھ رہا تھا, یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں پرورش پاتے ہیں آمریت کی نرسری میں, جب تھوڑے سے طاقتور ہوتے ہیں, جب ان کا احساس ہوتا ہے عوام ہمارے ساتھ ہیں, سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ جی آمریت نے اور ڈکٹیٹرشپ نے ملک کو تباہ و برباد کر دیا. یہ کیا جی وہ غریب, یعنی لوگوں کا حافظہ بھی اتنا کمزور نہیں ہے کہ وہ اگر نواز شریف کے منہ سے سنیں کہ جی ڈکٹیٹرشپ نے ملک کو تباہ و برباد کر دیا, تو وہ سوال پوچھنے میں حق بجانب ہیں کہ آپ کہاں سے آئے ہیں. سر بات یہ ہے کہ یہ بات بالکل درست ہے آپ کی, کہ بالکل اسی طرح ہی ہے کہ جی کسی نے کسی وقت میں پالیٹکس شروع کی, لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ نے ایک پولیٹیکل میچیورٹی کا اٹین کی. پاکستان کے اندر جو میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ ڈیموکریسی جو ہے یہ ابھی انفینسی کی سٹیجز پہ ہے. اس کو جوں جوں ہماری پولیٹیکل پارٹیز میچیور ہوئی ہیں انہوں نے ریئلائز کیا ہے. میاں نواز شریف صاحب آن ریکرڈ ہیں, انہوں نے معذرت کی ہے کہ میں ڈکٹیٹرشپ کے ساتھ رہا. سر ڈکٹیٹرشپ اس وقت ختم ہوتی ہے جب پولیٹیکل لیڈرشپ پرفارم کرے. یہ بات درست ہے. آپ جن کے کندھوں میں آئے انہیں کی گردن کاٹیں گے تو پھر کیا ہوگا سر؟ سر نہ, گردن تو لاہور والا کون کاٹ سکتا ہے. بات یہ ہوتی ہے کہ گردنیں تو کٹتی رہی ہیں جمہوری حکومتوں کی. اگر آپ اپنی پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں تو گردنیں جمہوری حکومتوں کی کٹتی رہی ہیں. بات یہ کہ کرٹیسائز کون کر رہا ہے, جب کیا کوئی پولیٹیکل ورکر اس بات کو کرٹیسائز کرتا ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا, انہوں نے ایک چارٹر بنایا اور اس کو اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ پورا کیا. 2007 کے 2008 کے اندر جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو کئی مواقع ایسے آئے, بینگ پولیٹیکل ورکر میں بھی سمجھتا ہوں آپ بھی سمجھتے ہیں, کئی مواقع ایسے آئے کہ اگر میاں نواز شریف صاحب ایکٹ کرتے تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ختم ہو سکتی تھی. اور اس مسئلے کے اوپر ہماری پارٹی کے اندر بھی کئی دفعہ بات ہوئی, لیکن ہماری لیڈرشپ نے میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف صاحب نے اپنی جو کمٹمنٹ تھی ڈیموکریسی کے ساتھ, جمہوری کا پیا چلتے رہنا چاہیے, چارٹر آف ڈیموکریسی کے ساتھ وہ انہوں نے پوری کی اور موقع دیا پیپلز پارٹی کو کہ وہ 5 سال پرفارم کریں. لیکن جب عوام کو, پاکستان کے عوام کو موقع ملا, انہوں نے ان کو آسٹ آؤٹ کیا, پی ایم ایل این کو موقع دیا. آپ یہ بتائیے کہ آپ نے اگر پرفارم کیا تھا جی, آپ دوبارہ انتخاب میں کامیاب کیوں نہیں ہو سکے؟ سر انتخاب کے اندر ہمارا یہ خیال ہے کہ ہم انتخاب کے اندر کامیاب ہوئے. ہماری مرکز میں نہ صحیح, پنجاب میں تو ہماری حکومت بنتی ٹھیک, اور مرکز کے اندر بھی میرا تو یہ خیال ہے کہ موقع ملنا چاہیے تھا باقی حکومتوں, باقی پارٹی. کیا سیاستدانوں کو عوام کی خدمت کرنے کے لیے ضروری ہے وہ اقتدار میں ہی ہوں؟ اپوزیشن میں رہ کے بھی تو وہ کر سکتے ہیں خدمت. مسلم لیگ نون اب اپوزیشن میں رہ کے عوام کی خدمت کر رہے ہیں. ممبر تھے پارلیمنٹ کے تب, آپ جو خدمت کر رہے تھے احمد پور شرقیہ کے لوگوں کی جی, کیا خدمت نہیں کر سکتے آپ اقتدار سے باہر ہو کے؟ جو پولیٹیکل ورکر ہے وہ تو خدمت کرتا ہے. میاں نواز شریف اب جو ان کا رول ہو سکتا ہے وہ اپنی پارٹی کو اس حوالے سے اپنی رہنمائی بھی فراہم کر رہے ہیں. میاں شہباز شریف صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑا باوجود ڈسپائٹ آف آل دی یو نو جو بھی ہمارے خلاف جو کچھ
हो रहा है गवर्नमेंट में, उसके बावजूद मियां शहबाज शरीफ साहब की आप जितनी तकारीर सुन लें, उन्होंने इस गवर्नमेंट को भी तावुन का ऑफर किया है कि आप मईशत के ऊपर बैठें और हमारे साथ मईशत के ऊपर एक चार्टर बनाएं। बड़ी अच्छी बात। अब बात यह है कि आप इमरान खान साहब क्या एजेंडा लेके आए थे? इमरान खान साहब करप्शन का एजेंडा लेके आए थे? इमरान खान साहब हमेशा कहते राइट मैन फॉर द राइट जॉब, ठीक, तो क्या राइट मैन फॉर द राइट जॉब इकॉनमी पे हुआ? क्या राइट मैन ऑन द राइट जॉब पंजाब के अंदर है? गुड गवर्नेंस के, गुड गवर्नेंस के ऊपर कोई बात कोई हो रही है? मुझे बताएं कि इकॉनमी की बात लेके आए थे ना, तो क्या इकॉनमी की क्या सूरत हाल है? बिल्कुल ठीक। अच्छा, और सुने नवाज शरीफ साहब को ये कहते हैं कि गलत हुकूमत थी ना, लेकिन गलत हुकूमत अगर इनके मुताबिक थी तो उसको तो जितना टैक्स एक साल के अंदर आखिरी साल में दिया था उससे तो जो लोग टैक्स दे रहे थे, ये वो पॉलिसीज अडॉप्ट कर रहे हैं कि जो लोग टैक्स दे रहे थे उससे कुछ 300 अरब से ज्यादा की शॉर्टफॉल आ गई है इसमें टैक्स रिकवरी में, और कहां ये 8000 अरब रुपए की बात कर रहे थे। बिल्कुल ठीक। और यू टर्न के लेसन दे रहे हैं पूरी कौम को कि आप यू टर्न लेना सीखिए। बिल्कुल ठीक। इससे पहले कि हम टेलीफोन कॉल्स की तरफ जाएं, उस्मान साहब, आप इक्तसादियात को हमसे बेहतर समझते हैं। बड़ा चर्चा था कि जी इसहाक डार सौ रिप्लेस करेंगे असद उमर साहब और पाकिस्तान की इक्तसादी हालत दिनों में बदल जाएगी, ऐसा हुआ नहीं। कमी कहाँ रह गई, अंदाज़ा कहाँ गलत रह गया, और क्या कोताही क्या सरजद हो गई आखिर नई हुकूमत से? या अभी बहुत अर्ली है ये कहना, अभी तो कुछ ही महीने हुए हैं। देखें, हमारे यहाँ जो हुकूमतें सामने होती हैं वो कोई और होती हैं और पीछे से कोई और होती हैं। जो लोग इमरान खान साहब को लेकर आए, मेरी मुराद एस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी से है, उन्होंने ये सोचा था कि इमरान खान साहब का चौका एक सेलिब्रिटी फेस है, चैरिटी एबल काम करते रहे हैं, ये मुल्क में आएंगे तो डॉलरों की बारिश हो जाएगी, राइट? बेसिकली इनको लाने का मकसद ये था। डॉलरों की बारिश कहाँ से हो जाएगी भाई? ये लोगों से अपील करेंगे कि जी आप जो है मुल्क में इन्वेस्ट करें, लोगों को कहेंगे कि टैक्स ज़्यादा दें, लोगों को कहेंगे डैम फंड में पैसे लगाएं, और आपके सामने है कि ये बॉन्ड भी जरा कर चुके हैं, लोगों ने इन्वेस्ट नहीं किए, डैम फंड में अभी तक सिर्फ $10 बिलियन इकट्ठे हुए हैं, और टैक्स नेट जो है जिस तरह मेरे दोस्त ने कहा पहले से कम कलेक्शन हो रही है। तो वो जो इमरान खान का जो फेस था ना हमारी इस्टेब्लिशमेंट या जुडिशरी के नज़दीक, एक शायद पैसा अट्रैक्ट कर सकेगा, वो बिल्कुल भी पॉलिसी नाकाम हो गई है। लेकिन जो लाइबिलिटीज़ उनके कंधों पर पिछली हुकूमतों के दौर से आ रही हैं उसका भी कोई अमल दखल है इसमें? तो मैं आपको यही बता रहा था ना पहले भी कि देखें हम तो इनको 5.8% GDP दे कर गए हैं ना, एक यानी कि आमदन जो है वो एक बेहतर आमदन दे के गए हैं, और कर्जे उसके साथ $88 बिलियन दे कर गए हैं। अब इन्होंने क्या किया है कि कर्जे बढ़ा दिए लेकिन आमदन को नीचे लेके चले गए, आमदन जो है वो 5.8% से ये नीचे ले गए हैं 3.6% पे। चलेगी ये हुकूमत इन हालात में? देखें, ये जिस तरह से इन्होंने अपना वजीरे खानाजाना रिप्लेस किया है, ठीक, उसका मतलब तो यही है ना कि इनकी जो इकोनॉमिक पॉलिसी है वो नाकाम हो चुकी है, ठीक है। और जो हमारे सिलेक्टेड वजीरे आजम साहब हैं, मजे की बात यह है कि उनकी कभी हफीज शेख साहब से मुलाकात ही नहीं हुई, हत्ता के टेलीफोन पर भी बात नहीं हुई। उनको पर्ची भेजी गई कोई 24 घंटे पहले और उनको बताया गया कि जी आप इनको रिप्लेस करें। अब सबसे ज़्यादा तवज्जो तलब बात यह है कि वज़ीर आज़म के बाद वज़ीर ख़जाना कैबिनेट में सबसे अहम तरीन मिनिस्ट्री होती है। बिल्कुल। और जब वज़ीर आज़म को वज़ीर ख़जाना की पॉलिसी का नहीं पता, वज़ीर ख़जाना को वज़ीर आज़म की पॉलिसी का नहीं पता, तो हाउ यू कैन रन अ कंट्री? इससे पहले कि मैं टेलीफोन कॉल लूँ, आपके ख्याल से अगर उस्मान डार साहब को बुला के वो वज़ारत ख़जाना दे दे तो हालात बेहतर हो जाते? इसहाक डार साहब की शायद आप बात कर रहे हैं। इसहाक डार साहब, देखें इसहाक डार साहब एक प्रूवन सक्सेसफुल फाइनेंस मिनिस्टर हैं। उन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी को जितने भी आखिरी की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं, आखिर आपने की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स पे इकोनॉमी को जज करना है ना, वो चाहे इन्फ्लेशन हो, वो चाहे ग्रोथ रेट हो, वो चाहे फॉरेन रिजर्व्स हो, वो चाहे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट हो, वो चाहे इंटरेस्ट रेट्स हों, उन सब में आपको पिछले 5 साल के निस्बत जो है इस गवर्नमेंट में एक जेपर्डी नज़र आएगी। तो उस क्या वजह है इसहाक डार साहब वापस मुल्क में जाके मुल्क की तरक्की कौम की बेहतरी के लिए क्यों, क्या उन्हें ज़्यादा ये होगा जेल ही डाल देंगे ना? देखें मेरे ख्याल से कुछ लीडर जो तो जेलों से नहीं डरती, लीडरशिप तो एहतसाब से नहीं डरती। अगर आपका दामन साफ है तो आप कहें ठीक है मैं हाजिर हूँ। मेरे ख्याल से कुछ अरसे की बात है, जो हमारे मेहरबान रावलपिंडी में है, मेरे ख्याल से उनको भी एहसास होना शुरू हो गया है
कि उनसे कितनी बड़ी गलती हो गई है। ठीक ठीक। और हफीज शेख साहब का कितना कीमती हीरा लंदन में बैठा है और हम उसकी और हफीज शेख साहब की जो डेस्परेशन में जो है वो अपॉइंटमेंट की गई एज अ वजीर खजाना, वो इस चीज का इरादा करता है कि मुल्क में पैसों की अशद जरूरत है। इस वक्त हमारे मुल्क में लिक्विडिटी नहीं है, फॉरन रिजर्व जो है वो नेगेटिव जा चुके हैं, और अगर IMF हमें पैसे नहीं देता है तो वी आर वेरी क्लोज टू डिफॉल्ट। बिल्कुल ठीक। इससे पहले आपसे एक सवाल करना चाहूंगा, वक्त सिमट रहा है, चूंकि बड़ा चर्चा था कि कोई भी हुकूमत आ जाएगी, पंजाब असम्बली में भी इसकी करारदाद मंजूर हुई, मखदूम अहमद महमूद साहब ने मंजूर करवाई कि बहावलपुर जो है वो सूबा बनेगा या जनूबी पंजाब सूबा बनेगा या बहावलपुर की सूबाई हैसियत बहाल होगी। अब इसमें क्या रुकावट है, और अगर ये सूबा बन जाएगा तो क्या पंजाब की सालमियत को, पाकिस्तान के इस्तेहकाम को कोई खदशा है? मैं तो ये बात समझने से कासिर हूँ कि कौन सा जितनी आप सूबाई खुद मुख्तारी देंगे आपका मुल्क इंशाल्लाह उतना मजबूत बनना तो बुरी बात नहीं है और बड़ी अच्छी बात है। मुस्लिम लीग नून इज़ प्रो प्रोविंसेस और मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि बहावलपुर सूबा भी बनाया जाए, जनूबी पंजाब सूबा भी बनाया जाए। सूबा बनाया जाए, बहाल किया जाए। सर अब चूंकि हमारा बहावलपुर एक सूबा था, बहावलपुर एक बनने से पहले बहावलपुर एक सूबा था, हैसियत थी उसकी। इसके ऊपर फैजान भाई एक बकायदा प्रोग्राम हो सकता है। ठीक। तो मैं आपको ये बताऊं कि बहावलपुर सूबा था। हाँ। और बहावलपुर सूबा को बहाल होना चाहिए था, लेकिन सिंस अब 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक अब बहाली का केस भी वो क्रिएशन ऑफ द प्रोविंस वाला केस होगा। ठीक, ठीक। तो ये बिल्कुल इसकी अखलाकी भी जिम्मेवारी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की। ठीक। और कानूनी भी जिम्मेवारी है हुकूमत पाकिस्तान की, क्योंकि ये एक सॉलम प्लेज था जो बहावलपुर के लोगों से एक्सेशन के वक्त किया गया था। क्योंकि आप तो सादगढ़ पैलेस के पहलू में रहते हैं, तो आपको तो अंदाजा होगा इस मामले की नजाकत का। और अब हाल ही में करारदाद भी जमा हो गई है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, क्योंकि मुस्लिम लीग सारी जमातें ये कहती रही है, तहरीक इंसाफ कहती रही है, पीपल्स पार्टी कहती रही है, कभी भी नहीं तहरीक इंसाफ कभी बहावलपुर यादव नहीं। इमरान खान बहावलपुर गए थे, नवाब साहब के साथ उन्होंने जलसा किया, उसमें कहा कि जी बहावलपुर सूबा बहाल होना चाहिए, लेकिन वो लेकिन जब उनके मंशूर की बात आई तो उन्होंने कहा कि हम बहावलपुर सूबा नहीं बनाएंगे। अच्छा। और दूसरी बात यह कि जब मुस्लिम लीग नून के पास गवर्नमेंट थी तो उस वक्त उसको कौमी असम्बली के अंदर और सैनेट के अंदर मतलूबा तादाद मयसर नहीं थी जिससे वो सूबा बना सकते, लेकिन अब कोई रुकावट नहीं है, इसलिए कि अब PTI ने भी कमिटमेंट की है कि भाई हम सूबे के हक में है, मुस्लिम लीग नून ने तो करारदाद जमा करा दी है, तो रुकावट कौन है इसमें? तो ये क्रेडिट PTI को लेना चाहिए, मेरा ख्याल है कोई एस्टैब्लिशमेंट है इस मेरा नहीं ख्याल कि एस्टैब्लिशमेंट रुकावट हो। बात यह है कि जिस थॉट प्रोसेस की जिस डिसीजन लेने की एक कैपेसिटी एक इलेक्टेड वजीर आजम के अंदर होती है, वो सिलेक्टेड वजीर आजम के अंदर नहीं हो सकती। और एक बात मैं थोड़ी सी आपको पिछले वो करूंगा, इकॉनमी के ऊपर आप बात कर रहे हैं, जिस तरह उस्मान साहब ने आपको बताया है, तो किसी पैमाने पर तो आप नापेंगे ना, या आप सिर्फ ये कहेंगे कि जनाब इसहाक डार साहब बहुत बुरे इंसान है तो हम इकॉनमी का कबाड़ा किया? मेरी बात सुने, बैन अलाक्वामी जरीदों ने पाकिस्तान को के मुतालिक ये कहा था कि पाकिस्तान की जो स्टॉक एक्सचेंज है ये दुनिया की 10 बेहतरीन स्टॉक एक्सचेंजेस में है, या शायद टॉप 20 स्टॉक एक्सचेंजेस में है, और पाकिस्तान अगर इसी स्पीड से अगले 5-8 साल ग्रोथ करता रहा तो पाकिस्तान 5-10 साल के अंदर G20 का मेंबर बन सकता है। बिल्कुल। और बिल्कुल जिस तरह 5.8 से अब 2.8 की बात हो रही है सिर्फ एक साल के अंदर, डेढ़ साल के अंदर। बिल्कुल। तो गुजारिश ये है कि किसी रेफरेंस के ऊपर बैठ के हमें गेज करना चाहिए, ये नहीं कि जनाब आपको अगर इसहाक डार साहब का नाम को खराब करना है तो आप उनके मुतालिक ये कहना शुरू कर दें कि जनाब वो क्यों नहीं उसने इसहाक डार ने किया क्या है? इसहाक डार ने जो उसको जॉब दिया गया था वो उसको नवाज शरीफ को हटाना नहीं पड़ा 6-8 महीने के बाद, इसहाक डार साहब आप छुट्टी करें, आप मेरे सबसे बेहतरीन प्लेयर हैं और आप छुट्टी करके घर जाएं, मैं किसी और को बुलाऊं। बिल्कुल। उसने उस बुरे क्राइसिस के अंदर पाकिस्तान की इकॉनमी को, पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज को बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट स्टॉक एक्सचेंजेस बना के दिखाया, जो कि बदकिस्मती के साथ मुझे अफसोस होता है ये कहते हुए कि अब वर्स्ट स्टॉक एक्सचेंजेस में से एक है आप। बिल्कुल ठीक। वक्त सिमट रहा है, उस्मान साहब आपसे पूछना चाहूंगा, इन हालात में एक पाकिस्तानी के तौर पे, एक ओवरसीज पाकिस्तानी के तौर पे आप क्या समझते हैं, इख्तसार के साथ बताइए, इस हुकूमत की तरजीहात होनी क्या चाहिए? देखें, मेरे नज़दीक सबसे अहम बात यह है कि पाकिस्तान में जो सिविल सुप्रीमेसी का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ज़रूरी है।
اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو فورن ایشوز ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ طے کرتی ہے اور جو ٹریجری اور جو دوسرے لوکل ایشوز ہیں وہ سویلین گورنمنٹ طے کرتی ہے. اب فورن ایشوز کا جو ہے وہ اکانومی سے بہت اہم تعلق ہوتا ہے. جب یہ ڈفرینٹ پیرلس پہ چلیں گے تو آپ کبھی بھی ایک سسٹینیبل اکنامک پالیسی بنا ہی نہیں سکیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کسی بھی ملک میں اگر اکنامک گروتھ آنی ہے تو سب سے پہلے اس کے ایریے میں ٹریڈ کو امپروو کرنا ہے. آپ جتنے بھی دنیا کے سکسیزفل اکانومیز ہیں ان کے ہمیشہ ان کے نیبرس کے ساتھ جو ہے اکانومک ریلیشن شپ بہتر ہوتے ہیں, اسی وجہ سے اس میں بوم آتا ہے. اینڈ دین یو گو ٹو دا وائڈر ریجن اینڈ دین آف کورس ٹو دا ایکسٹینڈیڈ ورلڈ. دس از ہاؤ دا اکانومیز ورک ایکچولی. تو ہمیں اپنے ایریے میں ایک پیس کو لانا ہے, انڈیا کے ساتھ پیس کو پروموٹ کرنا ہے, افغانستان کے ساتھ پیس میں پروموٹ کرنا ہے, ایران کے ساتھ ہمیں اپنے تعلقات کو بہتر کرنے ہیں. بات یہ ہے اس وقت ہمارا کوئی بھی نیبر ہم سے خوش نہیں ہے. حکومت میں تھا, دیکھیں میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ فورن پالیسی سیویلین گورنمنٹس نہیں چلاتی ہیں. یہی ایک نواز شریف صاحب نے کوئی فورن منسٹر نہیں رکھا تھا. ویل یہی ایک ٹگ آف وار ہے پاکستان کے اندر. جب تک ہماری جو گورنمنٹ ہے اس میں ایک یکسوئی جو نہیں ہوگی, ایک سینٹر آف گریویٹی نہیں ہوگی, فیصلے درست وقت پر نہیں ہو سکے. بالکل ٹھیک. بات یہ ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے چیف ایگزیکٹو کے اوپر کہ اس کی کیپیسٹی کیا ہے. بالکل ٹھیک. اگر اس کی کیپیسٹی ہے کہ وہ کسی بھی کوئی بھی جاب ہو, ناٹ نیسریلی کہ چیف منسٹر کا جاب ہے, یہ کوئی ایک منسٹر کا جاب بھی ہے, اگر اس کے اندر کیپیسٹی ہے کام کرنے کی, اس کو یہ فہم فراست ہے کہ اس نے کس طریقے سے شعبہ چلانا ہے, تو وہ خود سے کرتا ہے. لیکن اگر اس کے پاس یہ کیپیسٹی بدقسمتی سے نہیں ہے اور آپ اہل لوگوں کو نہیں تعینات کرتے ہیں, تو یقیناً اس کو بھی ڈکٹیشن پہ چلنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی خیر کرے. اللہ آپ نے عثمان خان صاحب کی اور ہمارے دوست عدنان فرید قاضی صاحب کی گفتگو سنی. ان لوگوں سے معذرت جن کی ٹیلی فون کالز ہم نہیں لے سکے. آپ نے ان کی گفتگو سے اندازہ لگایا ہوگا کہ مسلم لیگ نون نے پچھلے دور حکومت میں کیا کیا, اور یہ جو دور حکومت چل رہا ہے مسلم لیگ نون کے بعد پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے جس سے بہت زیادہ توقعات تھیں, ان توقعات کو کس حد تک پورا کیا جا سکے گا یہ تو آنے والے حالات ثابت کریں گے. میں اپنے دونوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں کہ بے حد مصروف تھے, تشریف لائے. اب فیضان عارف کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.